आरएलपी सुप्रीमो है जगह तो आगे चटनी बांटने की बातें कर गयो कि मैं रिजवाल मिर्जा की मिर्जा चटनियां बांट गयूं। हाँ चटनियां बांटनो कह गयो तो आरएलपी सुप्रीमो आ बात की कैंडिडेट और काई बनते लागे चटनी की बट सके क्या लागे कई तो कई कह रही है कि बोतल की बैग के पाचा मिर्जा जी मैं मारा आदमी ने कहे चटनी बांट दे चटनी की लागे आप बोतल की चटनी तो क्यों सर माऊ भंटे को नहीं बाकी आंख चटनियां चार मिर्जा जगह में तीना यो भाड़ छोड़ जी एक कोई भाई खल में रेर निकल जी बाकी नंबर है हाना जते जगह नाम लान करवा को कोई ठेकेदार बनाना है कोई दलाल बनाना है भाई पुलिस स्टेशन पर बनानो दलाल तहसील में बनानो बिजली बोर्ड बनानो आपको दल्ला फिट गया और बे दल्ला ताइला बजेर मौज गरीब गला आंगन की वो नहीं दल्ला की बदौलत अब के कम से कम विजयपाल 30-35 वोटा पीछे हारी। विधानसभा की जो सांझो तहसील है और यहाँ बहुत ही अलग अलग पार्टियों का जो माहौल चल रहा है। कांग्रेस अपनी दावेदारी कर रही है, सामने बीजेपी है और आरएलपी भी मैदान में है। तो इस बार क्या रही भाई साहब बात? मैं रामाकिशन मोरडा पूर्व सरपंच हूँ और मैं खेरो पंचायत पूर्व सरपंच हूँ और गांव दागड़ी है और सांझो अपना व्यवसाय है और मैं पूर्व मंडल अध्यक्ष भी हूँ बीजेपी को। तो मार्केट भाई अबार जगह लहर है पूरी अजय सिंह जी की है और अजय सिंह जी के पक्ष में किलिक साहब है जो सरल स्वभाव को सादो आदमी है कोई ने परेशान कौन करियो और किलिक साहब को जो लालो कार्यकाल लियो 2013-18 जगह जी टाइम मंत्री है राजस्थान सरकार के मायने वसुंधरा जी को राज हो तो वसुंधरा जी के टाइम के मायने लोन माफी ऋण माफी कोऑपरेटिव और कार हॉस्पिटल पीएससी सीएससी कोऑपरेटिव बैंक का कामकाज खूब करे तो बांगो जो प्रभाव हो वो क्षेत्र बहुत अच्छो हो और मिर्दा थे कहीं पोल में धसोड़ा भाई जी टाइम 89 के मायने तो कोई की होई को नहीं जी टाइम पोल में धसगा और आंगाली पोल ही जगह आ उगड़ गई 2008 के मायने अजय सिंह जी से आया पहली बार और अन मैडम वसुंधरा जी टिकट दियो तो 1100 वोटों को गंभीर बोलियो फिर बाद के मायने 13 में आगे और पॉलिटिशियन चल 13 में और अन जनता नकार दियो और 18 के मायने खुद ने रिजवाल जी टिकट मिलियो को नहीं गणाई फिरिया बहुत प्रयास करियो फिर मांगे लड़के ने दियो तो लड़को तो वो तो हावी भाई बड़ो आदमी है मन तो कोई कनो का कौन लगे भाई वो कोई विशेष और कोई आपको वर्किंग पराक्रम बताएगा। अच्छा लोग बाग अड्डे में भी सर्वे करिए और लोग कह रही है कि विजयपाल जी काम ठीक करे सीधा आदमी है क्या तो विजयपाल जी वो काम की है ही को नहीं रिजपाल जी खुद कह रहे कि भाई देश आजादी हो जटू आज तक मैं अगला एक बार 5 साल एक बार आ कदी हुई गई थाका बढ़िया हाथ पीट एक बार दिया था अकेले तो घर ने हटाइयो हुए तो अगर खाया तो सम्मान है जो आप बात करे कि भाई मैं तो देश आजादी हो जटू हूँ विकास ये 5 साल में कर दो जो अकेलो अकेलो कटू जाएगा कहीं विकास हो तो विकास वाली सब बातें झूठी है विकास नाम पर कटे की है ही को नहीं आगे ये विकास वीडियो है भी विकास मैं कह पुलिस कब्जे में 6 जगह माए पड़ियो 151 बंद किया और छोड़ दिया हाणुकरण मायने तो अटे आरएलपी भी दावेदारी है अपने लक्ष्मण जी कर नाम उतारियोड़ा है आरएलपी पार्टी हूँ यार हाँ मैं कांग्रेस भी कह रही है मैं जीता आरएलपी भी दावेदारी कर रही है कि मैं भी जीत रही हूँ। देखो आपने क्या लागे किंग मॉल भारी रही पलटो आरएलपी तो नहीं जो भाई आज पहले वो अजय सिंह जी पक्ष वो आदमी हो अनु टूट है रिजपाल सिंह जी लेगा और इन कोऑपरेटिव को वो चेयरमैन वगैरह की मनाए मार्केटिंग सोसाइटी तो आंगो आदमी है आंगो फिटिंग करियोड है तो आरएलपी वट कोई विशेष देखा तहसील में कोई मन माहौल लागे को नहीं कोई सोपड़ो हिसाब हुई मिलता हो ये तो मामलो है तो एक दादे की औलाद है 3 और 3 ने कांग्रेस 2 कांग्रेस देती रही बीजेपी देती टिकट लियोड़ा बेटा एक दादे का पोता पोती है 3 है चौथा हरेंद्र जी जगह तो काका बाबा का भाई है बाकी 3 तो है विजयपाल मिर्जा तेजपाल मिर्जा और भाई ज्योति मिर्जा ये तो हगा काका बाबा का तीनों भाई है तो अट ज्योति जी बार बार नाम लिया लोगों संबोधन करे कि भाई मार ज्योति जी जना मतलब लोगों ने जो भे भिड़ियोड़ है ना कि भाई थे भे कौन था मैं कांग्रेस आ जाए तो मैं थान रुका लियो बीजेपी ज्योति को रुकवा लियो तो कांग्रेस का जगह अटा का वोटर है मिर्जा पक्ष का बे आके बट मांग ज्योति जीतने अट विजयपाल जीतू तो दोगलापन बे क्यों करे और भाई बत्ती जवाब नहीं करे तो अब के आगे दुनिया समझ गई जनता ने बगे जवाब देगी और हम सभी वर्जी मिलता हूँ। तो आपने क्या लगे के हटो विजयपाल जी अब क्या भाई लारली पे सरकार आएंगी कांग्रेस की राज और काम भी बढ़िया करे और सीधा आदमी है हर आदमी मिले तो आपने क्या लगा आप भी कभी कोई काम पड़ी हटे नहीं माँ के तो काम
पड़ी को नहीं जे पड़े तो काम मांगा तो गांव में कहीं मांग पंचायत में उन्दा गिरिया हुआ गई को नहीं। अच्छा करे कौन भाई ग्राम पंचायत आगे अब की बार परिसीमन हो तो खेरवा पंचायत आज सब बड़ी ग्राम पंचायत है। देखो परिसीमन होना अति आवश्यक हो, जगह ने परिसीमन ने कैंसिल कर दी और आज 9 गाँव के 9 रेवेन्यू विलेज ग्राम पंचायत खेरवा है। खेरवा में टोटल कितना पंचायत का वोट कितना है? लगभग करीब 6,500 के आसपास वोट पड़े। तो 6,500 में आपने क्या लगे ज्यादा किंग पक्ष में रही कांग्रेस बीजेपी? अब की बार बीजेपी की लहर है। बीजेपी की बिल्कुल बिल्कुल। आपने भाई साहब क्या लागे? बीजेपी की लहर। किंग मॉल भारी लाग रही हो। अजय सिंह जी किलक को क्या काम आम बांगो लोगों मिलनो करनो हर आदमी को पहले बढ़िया काम करियो है। अच्छा बीच में थोड़ी सी रेस्ट दे दी। अच्छा अब की बार पांचों काम कर दी। अच्छा पांचों आपने लागे के मामलो बन सके ने 100%। तो ए जगह मिर्जा साहब भी कह रही है कि मारो भी बढ़िया मॉल है, तो आपने क्या लगे मिर्जा जी? अब मिर्जा साहब जगह चमचा पकड़ लिया। अच्छा सीधी बात हो सके वो नहीं। अच्छा बहुत थ्रू बात करो और करो बस। अच्छा। आई बात तो कहना मतलब सीधो आदमी काम नहीं हुआ, बीच में दलाल है। बीचे दलाल है। अच्छा आपने क्या लगे भाई साहब? मानने तो जी यहाँ लगे कि डेगन पंचायत को जो पिछले साल का 5 साल का कार्य था, अच्छा वो हर जनता उससे खुश नहीं है। कुछ नहीं है खुश नहीं है। तो कारण का ही रहे हो? कारण इसमें ऐसे रहे कि हर गांव में आदमी के जो भी नेता है कोई भी हो, उस नेता के पीछे और नेता बन जाएगा ना, हाँ। तो उसमें काम नहीं होगा। तो नया नेता पैदा हो गया। हाँ, हर गांव के अंदर एमएलए बन गए। अच्छा एमएलए ज्यादा है? एमएलए ज्यादा है। और विधानसभा क्षेत्र 1 है। विधानसभा क्षेत्र 1। तो कुल मिलाकर आपने क्या लगे अटकी वो पलड़ो भारी रही डेगाना में? डेगन में जैसे अभी जनता का जो रूह है या मूड है, हाँ। जो ये पूरा बीजेपी की तरफ है। बीजेपी के पक्ष में। तो राजस्थान में किंग सरकार लागे था? मैं तो खुद आरएलपी को वोट दूंगा। अच्छा वो लग रहा है बीजेपी का। अच्छा आप आरएलपी को पण आपको लग रहा है ज्यादा बीजेपी पक्ष? बीजेपी पक्ष। तो आप आरएलपी दो ना वोट क्या मतलब वोट को दुर्वीकरण हो रही हो नहीं? जो हो रही है अपन जो जनता का मूड है वो बता रहा हूँ मैं। हाँ, उसमें कोई चीज नहीं है। बिल्कुल जनता। बाकी मेरा वोट आरएलपी का है। अच्छा बाकी जो जनता का मूड है और जो पिछले 5 साल में जितने परेशान हुए हैं अच्छा। डेगन तहसील का आदमी, अच्छा उसे ऐसा लग रहा है कि अब की बार बीजेपी की बहुमत से बढ़िया अच्छी तरह बढ़िया लगे आपने? बिल्कुल बढ़िया लगे। जोरदार साहब धन्यवाद आर के मीडिया। बहुत बहुत धन्यवाद आपको। आर के मीडिया के साथ बने रहे। आप आर के मीडिया को ज्यादा से ज्यादा फॉलो करो, शेयर करो। धन्यवाद।